कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल, मई में होने वाले इम्तिहानात मुलतवी, 15 जून तक कोई इम्तिहान नहीं होगा। वज़ीर तालीम शफकत महमूद का ऐलान, मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात एक बार फिर मुअख्खर, मई के तीसरे हफ्ते में दोबारा जायजा लिया जाएगा। ओ लेवल के इम्तिहानात अक्टूबर और नवंबर में होंगे, जनवरी तक जामियात में दाखिला मिल सकेगा। महकमा एजुकेशन का बड़ा फैसला, पंजाब भर के तमाम स्कूल बंद करने का फैसला, तमाम सरकारी प्राइवेट स्कूल्स 29 अप्रैल से ईद तक बंद करने का हुक्म। सूबाई वजीर एजुकेशन मुराद रास की जानिब से नोटिफिकेशन जारी, तमाम मुतल्लिका सीओ एजुकेशन को सख्ती से अमल दरामद करने का हुक्म। कोरोना के बढ़ते केसेस, टेक्निकल एजुकेशन एंड वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी के कॉलेजेस गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद। फैसलाबाद में किसी भी टेक्निकल कॉलेज को क्लासेस की इजाजत नहीं होगी। प्रिंसिपल्स को माली और इंतजामी उमूर निपटाने के लिए इदारों में हाजिर रहने की हिदायत। कोरोना की तीसरी लहर, पंजाब हुकूमत के जेलों के लिए नए अहकामात जारी। कोरोना की 8% से जायद शरह वाले शहरियों में कैदियों से मुलाकात पर पाबंदी। 15% से जायद वाले शहरों में कैदियों को अदालत में पेश नहीं किया जाएगा। पाबंदी वाले शहरों में फैसलाबाद और टोबा समेत दीगर शामिल। ईद पर छुट्टियां घर पर गुजारें। 8 मई से 16 मई सियाहत पर मुकम्मल पाबंदी आए। शॉपिंग मॉल्स, पार्क, होटल्स, रेस्टोरेंट्स और सियाहती मकामात बंद होंगे। ईद की छुट्टियों के दौरान सफर पर भी पाबंदी होगी। एनसीओसी के इजलास में फैसला। कोरोना के मोहलिक वार 23, मजीद 23 अमवात, 266 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 22 मरीज जान से गए, 128 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा में 1 मरीज जान बहक, 40 केसेस, झंग 59 और चिन्योट में 33 अफराद का टेस्ट मस्बत आया। कोरोना के पेश नजर फैसलाबाद के टीचिंग अस्पतालों में प्लास्टिक सर्जरी रोकने के अहकाम, सिर्फ इमरजेंसी केसेस होंगे। फजा में आलूदगी पर काबू पाना नागुज़ीर, कोरोना वबा से ऑक्सीजन की अहमियत बता दी। मरीजों की बढ़ती तादाद के पेश नजर ऑक्सीजन सिलेंडर्स की बढ़ती मांग और दुगने दाम। सनती शहर में फैक्ट्रियां कुदरती ऑक्सीजन इस्तेमाल करने में मसरूफ। माहिरीन ने चिमनियों से खारिज मुज़र सेहत गैसों को सांस के मसाइल बढ़ने की वजह करार दे दिया। हम ऐसी फ़िज़ा में रहें जहाँ पे पहले ही बहुत ज़्यादा बर्निंग हो और फायर हो और धुआं हो, तो इस तरह के माहौल में जिनको पहले ही लंग्स के इश्यूज़ होते हैं, उनमें अगर खुदा न खास्ता अगर उनको कोविड का प्रॉब्लम हो जाए तो वो तो बहुत ज़्यादा उनको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। फैसलाबाद में कोरोना मस्बत केसेस की शरह 20% से जायद। कमिश्नर, आरपीओ और फौजी अफसरान की बैठक, डिप्टी कमिश्नर और सीपीओ भी शरीक। कोरोना एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला, सूरत हाल मजीद खराब होने पर मुकम्मल लॉकडाउन का इंदिया दे दिया। कमिश्नर साकिब मन्नान की इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग। फेस मास्क, समाजी फासला, न कोई हिफाजती इक़दाम। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान 1000 अफराद के चालान। चिन्योट में कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर 100 से ज्यादा चालान। 8 मुसाफिर गाड़ियां थानों में बंद। झंग और टोबा टैक्सी में मास्क न पहनने पर मोटरसाइकिल, रिक्शा और कार सवारों को भारी जुर्माने। चिन्योट में अताई बेलगाम, महकमा सेहत काबू पाने में नाकाम। जिला भर में मोहलिक मर्ज एड्स एक बार फिर सर उठाने लगा। मुतासरा मरीजों की तादाद 250 हो गई। महकमा सेहत ने मरीजों की इलाज के लिए इकदाम शुरू कर दिए। फैसलाबाद में एक बार फिर पोलियो वायरस के हमले का खदशा। शकीराम के सिवरेज में रवा साल तीसरी बार पोलियो वायरस की तस्दीक। NIH इस्लामाबाद ने अप्रैल की मस्बत रिपोर्ट जारी कर दी। टोबा रमजान बाजार में बरवक्त चीनी की फराहमी शुरू न होने से अवाम ख्वार। चीनी के स्टॉल्स पर लंबी लाइनों का सिलसिला खत्म न कराया जा सका। उधर ओपन मार्केट में फलों को हाथ लगाना मुश्किल। सेब 200 रुपए किलो, केला 180 रुपए दर्जन तक जा पहुंचा।
पंजाब हुकूमत की जानिब से मजदूरों के लिए अच्छी खबर। माहाना उजरत में 2000 का इजाफा 19,500 रुपए कर दी गई। रोजाना की उजरत 750 रुपए मुकर्रर। इतलाक 1 जुलाई से होगा। स्टेक होल्डर्स को 1 माह में तजावीज़ और एतराज़ात से आगाह करने की हिदायत। बाय लॉज नजरअंदाज फैसलाबाद की मजीद 3 कॉलोनियां गैर कानूनी करार। रहमान गार्डन, अरनून गार्डन और गुलाम मोहम्मद आबाद की इजाफी आबादी शामिल। एफडीए ने हाउसिंग कॉलोनियों के दफातर सर में मोहर कर दिए। यूटिलिटी सर्विसेज नहीं मिलेंगी। खरीदो फरोख्त पर भी पाबंदी है। फैसलाबाद रेलवे की जानिब से सरकारी क्वार्टर्स पर काबजीन के खिलाफ ऑपरेशन। गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर अफराद का सामान क्वार्टर्स से बाहर निकाल दिया। वार्निंग भी जारी। फैसलाबाद एफपीआर का टैक्स नादहिंदगान के गिर्द घेरा तंग। लालपुर जोन के 15 टैक्स गुजारों के जिम्मे 3 करोड़ रुपए वाजिबुल अदा। रीजनल टैक्स दफ्तर की जानिब से नोटिस जारी। नादहिंदगान के बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए गए। और चिन्योट पुलिस की सुस्ती ने शहरियों की कीमती गाड़ियां खटारा बना दी। मुख्तलिफ वाकयात में बरामद दर्जनों गाड़ियां और मोटरसाइकिलें मालकान तक न पहुंचाई जा सकी। कीमती सामान चोरी होने का इंकिशाफ। और रमजानुल मुबारक में कमालिया के शहरियों के लिए मुश्किलात। मोहल्ला फाजिल दीवान, झंडीवाला, इस्लामपुर और मदीनाबाद में साफ पानी की सप्लाई मुअत्तल। जीशान कॉलोनी की मेन वाटर सप्लाई टैंकी भी जवाब दे गई। रोजेदार दूर दराज से पानी भरकर लाने पर मजबूर।